गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम करेंगे इंग्लिश में डिक्टेशन साउंड ऑफ वोवल ए ई एंड आई। डिक्टेशन DICTATION। डिक्टेशन नंबर 1 पे हम लिखेंगे बैट। बैट लिखेंगे BAT बैट, BAT बैट, BAT बैट, बैट BAT बैट। अब 2 फिंगर डिस्टेंस छोड़ के हम यहाँ लिखेंगे बैट, बैट BET बैट, BET बैट। और 2 फिंगर डिस्टेंस छोड़ के हम यहाँ लिखेंगे बीट, BIT बिट, बिट BIT बिट। BAT बैट, BET बैट एंड BIT बिट, BAT बैट, BET बैट एंड BIT बिट। नंबर 2, ये ए साउंड है, ये ई है एंड ये आई। नंबर 2 पे हम लिखेंगे पैन, पैन PAN पैन, PAN पैन। और आगे हम लिखेंगे पेन, पेन ई पेन, PEN पेन। और आगे हम लिखेंगे पिन, एक के नीचे एक लिखेंगे PIN पिन, PIN पिन। पैन PAN पैन, PEN पेन एंड PIN पिन। नंबर 3 पे लिखेंगे बैग, BAG बैग, BAG बैग, BAG बैग। आगे लिखेंगे बैग, BEG बैग। और आगे आई साउंड करेंगे बिग, BIG बिग, BIG बिग, BAG बैग, BEG बैग एंड BIG बिग, बैग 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 बिग। नंबर 4 में हम लिखेंगे लैड, LAD लैड, लैड LAD लैड, लैड LAD लैड। आगे लिखेंगे लड, LED लड, लड LED लड एंड LID लीड, LID लीड। लैड LAD लैड, LED लड, LID लीड। नंबर 5 पे लिखेंगे मैड, नंबर 5 पे लिखेंगे मैड, MAD मैड, मैड MAD मैड, मैड MED मैड, मैड MED मैड। आगे लिखेंगे मिड, MID मिड, मिड MID मिड। MAD मैड, MED मैड, MID मिड, MAD मैड, MED मैड, MID मिड।